হ্যালো গাইস, আজ নিয়ে এসেছি আপনাদের কাছে এমন একটি যে কীভাবে इंटर्न चेंज करा হবে। आज আপনাদের কাছে এমন নিয়ে এসেছি। तो देखिए हम अभी कैसे इंटर्न चेंज कर रहा है और मीडिया में जाके थोड़ा स्लो करेगा। बाद में इंटर्न में जाके 1 नंबर में क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद में वो कस्टम में मारेगा सिलेक्ट फ्रॉम फाइल्स। यहाँ पर जो ही कभी आप लगा सकता है, कोई बात नहीं। तो आप देखिए, मेरा चैनल को फॉलो करिए।